हेलो दोस्तों, मेरा नाम लव है। मैं आपको आज मेडिसिन से रिलेटेड वीडियो की जानकारी देना चाहता हूँ। इसमें आपको मैं सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी मतलब गीली खांसी है जानकारी दूंगा। तो इसमें हम आ जाते हैं पहला सूखी खांसी के लिए। तो इसमें ग्रिलिंटस सिरप आती है जो आपको सूखी खांसी के लिए काम आएगी। साथ ही एलर्जिस, आँख से पानी आना, नाक बहना, ये सब चीज़ में भी ये काम आ जाएगा आपका। यदि आपको गीली खांसी मतलब कफ वाली खांसी मतलब आपके खांसने के दौरान कफ निकल रहा है, बलगम निकल रहा है, तो उसके लिए ग्रिलिंटस BM सिरप आती है। टर्बुटालिन सल्फेट, ब्रोमहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड सिरप इसका कंपोजिशन है। इसी सेम फार्मूला में आप सूखी खांसी के लिए अस्थाकाइन DS सिरप यूज कर सकते हैं। और यदि सिरप उपलब्ध नहीं हो पा रहा है तो उसी फार्मूला में एलेक्स सिरप यूज कर सकते हैं जो सूखी खांसी के लिए है। और यहाँ पे अब आते हैं हम सूखी खांसी से रिलेटेड बेनाड्रिल सिरप, जो काफ़ी फेमस है। ये सर्दी जुकाम से रिलेटेड खांसी, आँख से पानी निकलना, ये सब चीज़ में आप इसे यूज कर सकते हैं। यदि आप एडल्ट हैं तो 10 ml 3 टाइम ले सकते हैं। अब यहाँ पे मैकबेरी सिरप जो कफ रिलीफ के लिए है, एंटी एलर्जिक है। यदि आपको शुगर से रिलेटेड प्रॉब्लम है तो ये शुगर फ्री में भी मार्केट में मिल जाती है। यदि आपको गीली खांसी है, बलगम निकल रही है, तो आप मैकबेरी XT यूज कर सकते हैं जो शुगर फ्री में है। यदि आप आयुर्वेदिक मेडिसिन यूज करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप डाबर की हनीटस सिरप यूज कर सकते हैं, जिसको पीने से इसमें नॉन अल्कोहल नहीं रहता इसमें, इसकी वजह से आपको नींद भी नहीं आएगी। कूका सिरप तुलसी से रिलेटेड है, ये खांसी से आराम दिलाता है और ये निद्रा रहित है, मतलब इससे पीने से आपको नींद नहीं लगेगी। कॉपलेट एसेप, ये भी शुगर फ्री है, जो हिमालय की है, ये भी आयुर्वेदिक रेंज में ही आती है। ये भी आप सूखी खांसी के लिए या एंटी एलर्जिक, कफ एंड ड्राई दोनों के लिए आप इसे यूज कर सकते हैं। जेडेक्स एसेप जो डॉक्टर रेड्डी की आती है, इसका कॉम्पोजिशन है डेक्सोमेथासोन हाइड्रोब्रोमाइड क्लोरमफेरिनामाइन मैलेट सिरप, जो जेडेक्स के नाम से आती है, जो डाई सिरप में काम आती है आपकी। जो थैंक यू दोस्तों। मेरा उद्देश्य किसी भी कंपनी का प्रचार करना नहीं है, सिर्फ मैं आपको मेडिसिन की जानकारी देना चाहता था। थैंक यू दोस्तों।